मुझा जाता हूँ जो मुझा अगर उत्तर परदेश मुझा नगर की सरदमीन ते तश्रीफ लाया है उस शायर का नाम है मुझा जनाब नवेद अंजुम सहाब इस शेर के साथ के होसलों का हासो का जहर पीना चाहिए हासो का जहर पीना चाहिए होसला मंदी से जीना चाहिए रोज कहता है ये मुझ से इन खलाब तेरे माते का पसीना चाहिए आईए शेर सुने हम जनाब नवेद अंजम साब से जनाब सदर मुहतरम की अजाज़त चाहते हुए थोड़ा सा आगे आजाए नवेद भाई बिला किसी तमीद के जहां जहां से आदा रहे हैं आपकी खिदमत में हाजिर करता हूँ और इस किया है कि अपनी आखों से मैं तकरार कहां तक करता आखों से मैं तकरार कहां तक करता छुपके चुपके तेरा दीदार कहां तक करता मैं तक्रार कहा तक करता चुके चुके तेरा दीदार कहा तक करता दिल की आवाद, हमोची के हुआले करके अपने होटों को गुनहगार कहां तक करता मुफलिसी के साथ जीने का मजा आ जाएगा मुफलिसी के साथ जीने का मज़ा आ जाएगा सबर करने का समझ में फलस्फा आ जाएगा जिन्दगी को भूख से कुछ दिन तरपने दीजिए रूखी सूखी रोटियों में जाएका आ जाएगा थोड़ा माहौल बनाएं आप लोग भी खामोश हो गए हैं कुछ दिन तरपने दीजिए रूखी सूखी रोटियों में जाएका आ जाएगा कोई पानी पे तिनके की तरह फिरता है आवारा कोई दर्या की तहमे मिसले गोहर बैठ जाता है कोई पानी पे तिनके की तरह फिरता है आवारा कोई दर्या की तहमे मिसले गोहर बैठ जाता है किसी का नाम भूले से ख्यालों में नहीं आता किसी का नाम होटों से चिपक कर बैठ जाता है किसी का नाम भूले से ख्यालों में नहीं आता बहुत अच्छे शेर सुनाए है आपने कोई पानी पे तिनके की तरह फिरता है आवारा कोई दर्या की तहमे मिसले गोहर बैठ जाता है किसी का नाम भूले से ख्यालों में नहीं आता किसी का नाम होटों से चिपक कर बैठ जाता है एक खुदा जाने बुरा करके के अच्छा करके बैठे हैं खुदा जाने बुरा करके के अच्छा करके बैठे हैं किसी के इश्ख में हम दिल का सोधा करके बैठे हैं उन्हें हो ही गया इहसाश शायद बुद्गमानी का मेरी जानिब वो बरसो बाद चेहरा करके बैठे हैं मेरी जानिब वो बरसो बाद चेहरा करके बैठे हैं जो महनत कश्छ थे वो सेराब कर आए हैं फसलों को वो काहिल हैं वो बादल पर भरोसा करके बैठे हैं वो सेराब कर आए हैं दरिया को जो काहिल हैं वो बादल पर भरोसा करके बैठे हैं मेरी तनहाईयों में अब कदम रख दीजिये वरना मेरे आसू बगावत का इरादा करके बैठे हैं मेरे आसू बगावत का इरादा करके बैठे है बहुत अच्छा है नवेद अन्जम सहाब